2829 अर्थात आज और आसंता काली राज्य में हालुकार मध्यम धरण वर्षार संभावना। तो चलो देखी ना संपूर्ण अपडेट कौन रही। आज और 29 तारीख अर्थात काली राज्य में हालुकार मध्यम धरण वर्षा हो पारे। आज केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, पुरी, गंजाम और गजपति जिले में स्वल्प वर्षा हो पारे। 29 तारीख में अर्थात काली भद्रक, केन्द्रापड़ा, पुरी, बालेश्वर, जगतसिंहपुर, गंजाम और गजपति में स्वल्प वर्षा होवार संभावना रही। पाणीपाग विभाग एने पूर्वानुमान करिछि। सेहीपरि बात्या सृष्टि होइछि। तमिलनाडु उपकूल और संलग्न श्रीलंका उपकूल में बात्या सृष्टि होइछि। तेबे ओडिशा उपर एहार कोनोसी प्रभाव पड़िबनि बोली पाणीपाग विशेषज्ञ माने कहिसंति। चलन देखिया परवर्ती अपडेट कोन रहिछि। 30 तारीख बढ़िया तापमात्रा, एवं किंतु शीत जारी। तो चलो देखी ना संपूर्ण अपडेट कौन रही। राज्य में गत किछि दिन है शीतर लहरी जारी रही बेले सुंदरगढ़ और कंधमाल आदि जिले में गभीर कुहुड़ी देखा मिलूचे। सेपरि कलाहांडी समेत अभ्यंतरीण ओडिशार किछि स्थान में हालुकार मध्यम धरणर कुहुड़ीर आस्तरण रहुचे। तेबे नवेम्बर 30 रु डिसेम्बर 1 मध्य तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री सेल्सियस बढ़िपारे बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पूर्वानुमान कराଯାଇଛି। चलो देखिए परवर्ती अपडेट कौन रही। अनाथ पिलाମାନଙ୍କୁ पशु सन्तान करेंगे ओडिशा विधायक। चलो देखी ना संपूर्ण अपडेट कौन रही। अंतेवासी पिलांक स्वतंत्र जत्न नेबे मंत्रिमंडल और विधायक मंत्री यही प्रतिक्रिया देइछन्ति उपमुख्यमंत्री प्रभाती परिड़ा। ओडिशा रे 147 विधायक अछन्ति। जणे जणे विधायक जदि 5 जण पिलांको पशु सन्तान भाव में ग्रहण करेंगे तेबे 500 रु ऊर्ध्व पिलांक भाग्य परिवर्तन हो पारिबो। वर्तमान मिशन वस्त्रालय एवं पीएम केयर योजना अधीन समग्र राज्य में 225 टी पंजीकृत शिशु जत्न अनुष्ठान में 8683 रु अधिक शिशु मानकर जत्न, सुरक्षा, विकास तथा सहभागितार अधिकार गुड़िक जिला शिशु सुरक्षा यूनिट गुड़िक माध्यम निश्चित करा जाउछि। शिशु जत्न अनुष्ठान में पिलामानंकु विधायक एवं मंत्री माने पृष्ठपोषक जत्न नेबा निमंते ग्रहण करने दिगरे राज्य सरकार विचार करिवे। चलो देखिए परवर्ती अपडेट कौन रही। जनवरी 5 रु आदिवासी मेला, प्रवासी भी देखिए ओडिशार आदिवासी संस्कृति। आसंता जनवरी 5 तारीख रु 12 दिन धरी राज्यस्तरीय आदिवासी मेला अनुष्ठित हेबो। प्रथम थर पई भुवनेश्वर रे प्रवासी भारतीय सम्मेलनी जनवरी 8 रु 10 तारीख पर्यंत अनुष्ठित होउथिबारु एही समय रे राज्य सरकार आदिवासी मेला आयोजन करी ओडिशार आदिवासी मानकर कला, संस्कृति, परंपरा और हस्ततंत्र आदिर व्यापक प्रचार प्रसार पर लक्ष्य रखिथिबार जଣା पड़िछि। राज्य अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति विभाग मिलथिबा सूचना अनुसार आसंता जनवरी 5 तारीख रु इटको प्रदर्शनी पड़िया राज्यस्तरीय आदिवासी मेला अनुष्ठित हेबो। एही मेला 12 दिन धरी चालू रहिबो। तो चलो देखिए परवर्ती अपडेट कौन रही। राशन कार्ड को नहीं आसला बड़ अपडेट। भूत खाऊले राशन चाउल 1,77,086 मृत हिताधिकारी चिन्हट होइले। चालू रही ईकेवाईसी प्रक्रिया चिन्हट पर मृत हिताधिकारी बाबद में जଣାपड़ी। विधायक मानस कुमार दत्तों प्रश्नर उत्तर देवाक जाई मंत्री कहते राज्य में 3,36,35,918 मध्य आज जाए 2,69,23,830 हिताधिकारी ईकेवाईसी जांच सरीगला। एवं भी 6,19,863 जन कार्ड पाई आवेदन करी अपेक्षा रही। तेबे भूत हिताधिकारी बाबद में जଣା पड़ा पर पूरा तालिकार संशोधन करा। भूत हिताधिकारी ना को तालिकार हटा जाई जेतिकी स्थान खाली रहिबो सेठारे योग्य हिताधिकारी सामिल करा जिवो एवं सेमानकु यथाशीघ्र राशन जोगाई देवार बंदोबस्त करा जिवो बोली मंत्री सूचना दैछन्ति। तो चलो देखिया परवर्ती अपडेट कौन रही। 2025 मार्च 7 तारीख सुभद्रा आवेदन गाइडलाइन। तो चलो देखिना संपूर्ण अपडेट कौन रही। सुभद्रा योजना आवेदन आसला डेडलाइन। आसंता वर्ष मार्च 7 सुधा नाम पंजीकरण करेंगे आवेदनकारी मैंने। मार्च 8 तारीख में मिल द्वितीय किस्ती टंका। यही घोषणा करिसेंति उपमुख्यमंत्री प्रभाती परिड़ा। एथिसह ओटीवी रे खबर प्रसारण पर मालकानगिरी बंडाघाटी जाई सरकारी अधिकारी हिताधिकारी मानक समस्या बुझा निर्देश देइछन्ति उपमुख्यमंत्री। 7 मार्च 2025 सुभद्रा प्रथम किस्ती आवेदन शेष दिन। मार्च 8 महिला दिवस में मिल द्वितीय किस्ती सुभद्रा टंका। 3 पर्यायर हिताधिकारी को मिलानी सुभद्रार प्रथम किस्ती टंका। एपरिक डिसेम्बर चतुर्थ पर्याय और मार्च रु द्वितीय पर्यायर किस्ती मिलियो बोली उपमुख्यमंत्री घोषणा कर सारे। हेले एबे भी बैंक आगे असंभाल भिड़ देखा जाउछि। गजपति जिला मोहना स्टेट बैंक रे लंबी लंबा धाड़ी। शीत काकर सकाळु 7 लगी लंबा लाइन। हाथ टोकन धरी घंटा घंटा धरी अपेक्षा कर शह शह महिला माने। कार ईकेवाईसी अपडेट होना तो बैंक अकाउंट आधार और मोबाइल नंबर लिंक होना फल सुभद्रा टंकार वंचित हिताधिकारी माने टेंशन बढ़ीगला। तो चलो देखिए परवर्ती अपडेट कौन रही। गोदावरी मिश्र आदर्श प्राथमिक विद्यालय 50 कोटी व्यय बराद। तो चलो देखिना संपूर्ण अपडेट कौन रही। मुख्यमंत्री विधानसभा 2024-25 आर्थिक वर्षर अतिरिक्त बजेट उपस्थापना कर मोट 12,156 कोटी टंकार व्यय बराद कर। शिक्षा, क्रीड़ा और दक्षता विकास क्षेत्र में गोदावरी मिश्र आदर्श प्राथमिक विद्यालय 50 कोटी टंका व्यवस्था कर। आरटीई अधिनियम अधीन अण अनुदान प्राप्त विद्यालय मान सपक्ष शिशु पिछा खर्च भरणा 30 कोटी टंका व्यय बराद कर।
समग्र शिक्षा राज्य सहायता बाबद को 502 कोटी टंका व्यवस्था ओडिशा आदर्श विद्यालय 100 कोटी टंका एवं पीएम श्री 123 कोटी टंका व्यवस्था न्यू इंडिया लिटरेसी कार्यक्रम 7 कोटी टंका व्ययबराद उच्च शिक्षा विभाग अधीन मुख्यमंत्री मेधावी छात्री प्रोत्साहन योजना 39 कोटी टंका व्ययबराद विश्वविद्यालय एवं महाविद्यालय भित्तिभूमि विकास 60 कोटी टंका एवं अनुदान प्राप्त बेसरकारी महाविद्यालय 123 कोटी टंकार व्यवस्था चलो देखिए परवर्ती अपडेट कौन रही ओएसएससी पक्षर आसला बड़ नियुक्ति सुजोग राज्य सरकार कृषि और कृषक सशक्तिकरण विभाग में पूर्ण होब अनेक पदवी एने पूर्व ओडिशा कर्मचारी चयन आयोग ओएसएससी तरफ एक विज्ञप्ति प्रकाश पाई जाइथिला। मोट 324 जन मूर्तिका संरक्षण संप्रसारण कार्यकर्ता को नियुक्ति दिया नवेम्बर 27 एथि आवेदन प्रक्रिया आरंभ हो डिसेम्बर 26 समाप्त होब। सेपरि ऑनलाइन एप्लिकेशन फॉर्म सबमिशन अंतिम तारीख डिसेम्बर 29 रही बेले फॉर्म संशोधन अंतिम तारीख जनवरी 1 रखा इच्छुक प्रार्थी मैंने ऑफिशियल वेबसाइट को जाई एही नियुक्ति पई सविशेष तथ्य जानि परिबे। अणसंरक्षित शिक्षा और सामाजिक क्षेत्र में पछुआ श्रेणी अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति वर्गर प्रार्थी एथिरे पद संरक्षित रही प्रार्थी जेकोसी स्वीकृत विश्वविद्यालय और शिक्षानुष्ठान कृषि संबंधी विषय में युक्त 2 विज्ञान किंवा धंदामूलक शिक्षा पास करिथिबा जरूरी। चलित वर्ष जनवरी मास पहिला सुधा प्रार्थी बयस योग्यता 21 ରୁ 38 वर्ष मध्य रहिबा आवश्यक। बयस कोहल नियम अनुसार धार्य प्रिलिमिनारी परीक्षा मुख्य लिखित परीक्षा और सर्टिफिकेट जांच आदि 3टी पर्याय माध्यम योग्य प्रार्थी चयन करा। तो योग्य और आग्रही प्रार्थी मैंने शीघ्र ओएसएससी ऑफिशियल वेबसाइट को जाई यार संपूर्ण विज्ञप्ति देखि यह आवेदन करनियंतु। सारा दिन पर बछा बछा और गुरुत्वपूर्ण खबर जानिया मो चैनल को सब्सक्राइब रखंतु और वीडियो को लाइक कर दियंतु। धन्यवाद।